देख रहे हैं पेवर फिनिशर जिस तरह से ये कार्य करता है, कितना बखूबी और क्षमतापूर्वक कितना इफिशिएंटली यह काम कर रहा है। इसमें मुख्यतः दो भाग है मित्रों, हॉपर है और स्क्रिड है। हॉपर में दिया जाता है डंपर से और ये फिर कन्वेयर से इसे पहुंचा दिया जाता है। इसमें कंपैक्टर भी है, कंपैक्ट भी किए जा रहे हैं। एक माइ कंपैक्शन इसके द्वारा हो जाता है। आप देख सकते हैं कितनी सुंदरता से, कितना गति के साथ यह रोड बनने का काम किया जा रहा है। इसे बोलते हैं भारत की प्रगति। आप देख सकते हैं कि भारत की प्रगति इस आधुनिक तकनीकी के कारण ही संभव हो पाया है। कितनी सुंदरता के साथ यह हो रहा है, आप देख सकते हैं। ये पेवर फिनिशर है मित्रों। आप आज लिविंग हैप्पीली के टेक्निकल विंग में आप देख रहे हैं कि किस तरह से यह पेवर फिनिशर कितना कार्यकुशलता पूर्वक काम कर रहा है। ये दो ऑपरेट होते हैं, दोनों ऑपरेटर मिलकर इसे ऑपरेट कर रहे हैं। एक डिस्टेंस को एडजस्ट करते हैं और एक ड्राइविंग कर रहा है। आप देख पा रहे होंगे इसमें किस तरह से, कितनी सुंदरता से ये पेवर फिनिशर अपना काम कर रहा है।